हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आशा करता हूँ सब अच्छे होंगे और अच्छे होने चाहिए। तो दोस्तों देखो, आज हम अपने सारे कबूतर खोल रखे हैं हमने। और गाइस देखिए कितना अच्छा मौसम हो रहा है, एकदम बादल। और देखिए आपको दिख रहा होगा कि बारिश हो रही है। ये देखो दोस्तों, पूरा छत भीग रखा है और गर्मी का मौसम है। और कबूतरों का ऐसा मौसम में कितना अच्छा लग रहा होगा, आप सोच ही सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको हम दवाई के बारे में बताने वाले हैं कि खांसी का इलाज कैसे करें। तो गाइस एक तो हम आपको देसी जुगाड़ बताने वाले हैं और आपको एक हम दवाई बताएंगे। तो गाइस ये जो हमारा एक कबूतर दिख रहा है सेंदासा, इसको फिलहाल खांसी हो रखी है। अभी हम इसका इलाज करने वाले हैं। तो अभी थोड़ा कबूतर को घूमने फिरने देते हैं। तो हम आपको आज दो दवाई बताने वाले हैं, फिर देसी जुगाड़ करके दिखाएंगे और एक मतलब दवाई बताएंगे कि वो दवाई भी आप यूज़ कर सकते हैं, जिसको देसी जुगाड़ यूज़ नहीं करना। एक चीज़ का ध्यान रखना, जब तक कबूतर खा पी न ले तब तक उसको मतलब ये दवाई मत लगाना। मतलब दवाई से उसका मतलब इलाज मत करना, क्योंकि फिर वो कर दोगे तो गाइस कबूतर को बीमार हो सकता है और ज़्यादा उसे मतलब दिक्कत हो सकती है गाइस। तो ये कबूतर है, इसको खांसी हो रही है, तभी हम आपको इसका इलाज करके दिखाएंगे। तो गाइस ये है दवाई। आप सोच रहे होंगे ये क्या चीज़ है। तो गाइस इस ढक्कन में है तेल, और गाइस इस तेल को ऐसे इस पर में लगा के इसके कबूतर के गले में डाल के फुल मतलब साफ कर देना है। तो गाइस आपको आवाज़ हो रही होगी, देखो कबूतर को खांसी हो रही है, पूरा इसका छाती में से आवाज़ आ रही है गाइस। तो अभी हम इसकी इलाज करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो तेल में पर लगा देते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो गाइस हमने पर में तेल लगा लिया है, अब हम दिखाते हैं गाइस इसका गला कैसे साफ करना है। तो गाइस पहले कबूतर का हमको मुंह खोलना है और गाइस देखो इसके अंदर ऐसे पट डाल के एकदम घुमाना है। तो गाइस ऐसे हमें कम से कम 1-2 बार करना है इसके साथ। तो गाइस अभी देखो इसका फिर से तेल लगा के फिर से एक बार करेंगे। हो चुका है। ऐसे हमें कम से कम सुबह शाम 2-3 दिन तक लगातार करेंगे तो इसकी पूरी बीमारी सही हो जाएगी। तभी हम आपको दूसरी एक और दवाई बताने वाले हैं, जिसमें हमें मतलब कि टैबलेट है कुछ, वो बताने वाले हैं, जिसको अगर देसी जुगाड़ नहीं करना है तो वो दवाई भी यूज़ कर सकता है। तो भी हम आपको बताते हैं कौन कौन सी गोलियां हमें यूज़ करनी है। तो गाइस अभी हम आपको यहाँ फोटो दिख रही होगी, एक जेनफ्लॉक्स गोली है 200 mg। उस गोली को हमें सुबह आधा और शाम को आधा कबूतर के चुगने के बाद खिलानी है। और ये जो है जेनफ्लॉक्स, ये आपको 15 रुपए की कम से कम 2 गोली मिल जाएगी। सुबह शाम 2 टाइम इसे चुगने के बाद खिलानी है और कम से कम लगभग 2-3 दिन तक इसे मतलब ये लगातार देते रहना है। अगर उससे नहीं हुआ तो देसी जुगाड़ यूज़ करके देखना, देसी जुगाड़ से तो हो ही जाएगा। तो गाइस ठीक है, यही थी हमारी आज की वीडियो। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो लाइक करें, हमारे चैनल दिल्ली सुपर को सब्सक्राइब करें। अगर आपको हमारे इन सब कबूतरों का शौक करना है तो अभी वीडियो में इन सब की वीडियो आएगी, जिसमें हम इनका शौक कराएंगे और अगली वीडियो में आपको दिखाएंगे कि ये सेंधा कबूतर किस हालत में और किस हालत में नहीं रहता है। तो गाइस ठीक है, यही थी हमारी आज की वीडियो। बाय एंड टेक